राजकुमार भाई ने एड्रेस आप लोग को बताया। अगर उनको बच्चे की आवश्यकता हो तो आप इनसे संपर्क करके आप बच्चे खरीद सकते हैं। हमेशा अवेलेबल होता है क्योंकि इनका फार्म जो है वो काफ़ी लंबे एरिया में है। समझिए कि झारखंड में भी अब बहुत सारे लोग जो है वो इस लाइन में जुड़ रहे हैं और फार्म कर रहे हैं और एक अच्छा मुनाफा ले रहे हैं। इनका जो रूम का साइज़ है वो भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे तरीक़ों से इन्होंने मैनेज करके रखा है सब चीज़। इनका इधर बागान वगैरह, इन्होंने कॉस्ट को कम करने के लिए नेपियर घास भी लगा के रखा है। अभी ये नेपियर घास का बस चालू ही हुआ है। ये कौन सा ब्रीड है राजकुमार जी? लार्ज वाइट। लार्ज वाइट है, इन्होंने लार्ज वाइट भी रखा है। TND के साथ लार्ज वाइट भी है इनके पास। ये भी एक लार्ज वाइट है इनके पास। आपके पास टोटल कैबिन कितना है? 14 कैबिन है। 14 कैबिन है। देखिए लार्ज वाइट का एक बोर जो कि बहुत ही अच्छा है। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि हम आप लोगों को ट्रेनिंग में बताते हैं कि हेम्पशायर, ये देखिए आप देख पा रहे होंगे कि ये अगले पैर को घेरते हुए, आगे की पैर को घेरते हुए पीठ के ऊपर से एक रेशेदार पट्टी जाता है, वही जो होता है वो होता है हेम्पशायर। बाकी जो होते हैं वो हेम्पशायर नहीं होते हैं। एक छोटा सा बच्चा जो है इधर आप उसको देख पा रहे होंगे कि आगे के दोनों पैर वाइट है और बीच से ऊपर से गया हुआ जो पट्टी है वो पूरा वाइट है। इसका मतलब है कि ये ओरिजिनल हेम्पशायर इसी को बोलते हैं। और जो पूंछ में होता है, पैर में होता है, ये ओरिजिनल हेम्पशायर नहीं होता है। तो इनके पास अभी TND और लार्ज वाइट और हेम्पशायर आप देख रहे हैं। ये देखिए इसमें भी ओरिजिनल हेम्पशायर है। जिनको भी हेम्पशायर का ज़रूरत हो वो इनसे कांटेक्ट करके आप हेम्पशायर जानवर अपने फार्म के लिए लेकर के जा सकते हैं। देखते हैं आगे। इनके पास हेम्पशायर काफ़ी लार्ज स्केल में है। ये रूम कैबिन खाली है या फिर बच्चे अंदर है? बच्चे अंदर है। देख सकते हैं इन्होंने काफ़ी अच्छा मेंटेन करके रखा है पूरे फार्म को और काफ़ी लंबे एरिया में इनका है। इनको कोई गवर्नमेंटल फंड नहीं मिला, खुद से ये सर्व कर रहे हैं। बहुत कम स्तर से इन्होंने चालू किया और ट्रेनिंग करने के बाद इन्होंने बहुत अच्छे से अपने फार्म को सर्व करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं इनके फार्म पे ना फीमेल की कमी है ना बच्चों की कमी है। सब जो है सो ओरिजिनल ब्रीड में है। कुछ कुछ बच्चे हैं और इसमें आप देख पा रहे हैं कि एक और नया ब्रीड आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है अभी। ये देखिए, ये जो है ये रसियन चरमुखा है ना राजकुमार जी? ये जो है वो रसियन चरमुखा है। आप इसका भी ग्रोथ बहुत अच्छा है झारखंड में। जो झारखंड में इनको जानते होंगे उनको मालूम होगा कि ये रसियन चरमुखा जो है उसका भी ग्रोथ बहुत अच्छा है। और ये भी कुछ भी खाता है। कुछ भी खाने का मतलब है जो खाना होता है वही, लेकिन अच्छा ग्रोथ देता है। देखिए ओरिजिनल हेम्पशायर भी इनके पास है। TND भी इनके पास है। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा जानवर है इनके पास और काफ़ी अच्छा इनका मेंटेनेंस है। राजकुमार जी, ये तो अब आपका ये फार्म का व्यू हो गया। अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप फीड में क्या क्या खिलाते हैं। अपना फीड रूम दिखाइए, क्योंकि बहुत लोग किसानों का कहना होता है कि सर फीड का प्रॉब्लम आता है, फीड का प्रॉब्लम आता है, हमारे इधर फीड नहीं मिलता है, मेरे को बहुत महंगा फीड पड़ जा रहा है। तो इसमें आपका क्या कहना है? फीड हम अपने से बनवाते हैं। अच्छा, अपने से बनाते हैं। उसमें हो गया मक्के दर्रा, चोकर हो गया, मिरंग मिक्सचर हो गया, बादाम खली हो गया, सोया DOC हो गया, नमक हो गया और भी। चलिए बहुत अच्छा है। जैसा कि आप छोटा छोटा जो जानकारी देख रहे हैं राजकुमार सर के द्वारा, अब थोड़ा देखते हैं इनके फीड रूम में कि हम लोग जो है वो फीड के ऊपर ज़्यादा काम करते हैं। क्योंकि बहुत सारे किसानों का रहता है कि सर हमारा कॉस्ट जो है बहुत महंगा हो जाता है, बहुत महंगा हो जाता है, बहुत महंगा हो जाता है। आप देख पा रहे हैं कि इनके पास जो है वो नॉर्मल खाना चोकर, आप देख सकते हैं ये जो चोकर है, ये चोकर है, गेहूं का चोकर। और इसमें भी आप देख सकते हैं कि इसमें भी स्वादिष्ट मार्को
चोकर, कहने का मतलब है कि ये भी एक चोकर है और इनके पास थोड़ा अलग एरिया में है, थोड़ा इलाका इधर जंगल है। इसके लिए इन्होंने जो मादाएं होती है उनके लिए अलग मिक्सचर है, जो कॉर्न मतलब मक्का का, ये भी रखे हुए हैं क्योंकि इनको काफी दूर से लाना पड़ता है, इनके इधर गोटा मक्का नहीं मिल पाता, जिनके कारण से ये सब कुछ पीसा लाते हैं और सबको मिलाते हैं। और अभी आपके पास ये सब क्या है? टॉक्सी बाइंडर है। ये टॉक्सी बाइंडर है। आप दर्शक को ये बताइए कि इस टॉक्सी बाइंडर से क्या फायदा होता है? टॉक्सी बाइंडर में जैसे कि दाना पचाने का कैपेसिटी रहता है, हाँ, जिससे पेट खराब नहीं होता है। देखिए, जैसा कि आपको ट्रेनिंग में बताया जाता है कि अगर आप फोन भी करते हैं तो आपको यही बात बताया जाता है कि ये पार्ट 2 है और पार्ट 3 भी आप देख सकते हैं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए, पार्ट 3 भी आपको मिल जाएगा और पूरा पार्ट यूट्यूब पे डाल दिए। धन्यवाद। बहुत अच्छे तरीके